हम 2 दिन से वीडियो नहीं बना पाए क्योंकि नोएडा में हो रही है बारिश। आज तो मौसम थोड़ा ठीक है, लेकिन पता नहीं कब यहाँ पे बारिश होने लगे, उसका कोई भरोसा नहीं है। तो कल भी यहाँ पे बारिश हो रही थी और मैं छत पे आके वीडियो बनाती हूँ, तो जब बारिश हो रही थी तो मैं वीडियो नहीं बना पाई। खैर आज बारिश नहीं हो रही है तो मैं आज वीडियो बनाने के लिए आ गई हूँ। और चैनल को सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताना। थैंक यू।